भीषण आंधी के साथ हुई झमाझम बारिश, हजारों की संख्या में टूटे पेड़। शाम के समय तेज आंधी के साथ हुई भीषण बारिश से जहां जनपद का मौसम खुशगवार हो गया, तो वहीं पेड़ टूटने से जगह जगह आवागमन बाधित हो गया। मामला जनपद हमीरपुर का है, जहां शाम के समय जनपद सहित आसपास के इलाकों में भीषण आंधी के साथ लगभग 2 घंटे जबरदस्त झमाझम बारिश से जहां मौसम खुशगवार हो गया, तो वहीं जगह जगह पेड़ टूटने से भारी मात्रा में वन का नुकसान हुआ है और जगह जगह पर पेड़ टूटकर गिरने से जाम की स्थिति बन गई है। हालांकि कई जगह बिजली के तार भी टूटने की खबरें आ रही हैं और बिजली भी गुल हो गई है, लेकिन अभी तक भीषण आंधी से हुए नुकसान का आंकलन नहीं हो सका है।